अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मटिंचा का इन्वर्टर है और ये ऑन नहीं हो रहा था। हमने चेक किया, इसका ना ये फ्यूज़ फ्रेश हुआ था, तो ये फ्यूज़ आपको चेक कराते हैं। ये देखते हैं, ये फ्यूज़ ओपन है और अब इसको हमें फ्यूज़ रिपेयर करके लगाएंगे इधर। नहीं आ जाओ टेबल पे आ गई। बंदा ना नहीं भरता पिया अगली बारी कहते मैं पैसे लावांगा। ये देखें, अब ठीक है, अभी ये ऑन हो जाएगा। ऑन करके आपको चेक कराते हैं। ये अब हम इसको फिट कर रहे हैं। अच्छा जी, वो पैसे तो जैसी नो ऐड होगा, चलो ऐड हो गया। चलो ये पहले बोलता आगे सिर खान दिया कि थोड़ा कोई लाओ झटके मारती मशीन ਕਿਹੜਾ ਪੈਕੇਜ ਲਾਉਣਾ डोकता मैं दस ਆਹੀ ਕਿਹੜਾ ਪੈਕੇਜ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਹਿਲੇ ਮੋਟਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਕ 500 ਦਾ ਜੈਕ ਇਹ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰ ਹੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਨੈਟ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਨੈਟ ਪੈਕੇਜ ਚਾਹੀਦਾ ਕਾਰ ਪੈਕੇਜ ਨੈਟ ਪੈਕੇਜ ਕਾਰ ਪੈਕੇਜ चेक करते हैं। डायग्राम नहीं हुआ ऐसे भी डायग्राम को नहीं आ सकता। हाँ जी, वो दे दो अगली साइड है ना इसके ऊपर डायग्राम इधर पे डायग्राम दो काम दे क्यों राम का बाल नहीं है कि मैं उठूंगा कि मैं अपना सकिया जी, वो अपना चीज़
जान दे गुस्सा डाटा चेक देख लिया इसे बड़े कर लिया ना सही कीता ये देखें ये बाउन हो गया हमारा इन्वर्टर। हम मशीन पे लगा के आपको चेक कराते हैं। सोना लागत है तो हमें ये हम कनेक्शन कर रहे हैं, कनेक्शन करके ऑन करके फिर आपको दिखाते हैं। ये आप देखिए मशीन ऑन होने लगी है और दूध देखो यार येलो थी।